إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین ہر طرح کی تعریف و توصیف عزت اور بڑائی کبریائی اور بزرگی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین قربانی کے ایام قریب آ چکے ہیں اور مسلمان اس عظیم سنت کو زندہ کرنے کے لیے رواں دواں ہیں مسلمانوں کی اکثریت قربانی کی تیاری میں لگی ہوئی ہے میں نے مناسب سمجھا کہ آج خطبہ جمعہ میں قربانی کے احکام اور مسائل کیا ہیں اس سلسلے میں گفتگو کی جائے اس لیے آج کے جمعہ کے خطبے کے لیے میں نے جس عنوان کو منتخب کیا ہے وہ ہے قربانی کے احکام اور اس کے مسائل اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق بات کہنے کی آپ حضرات کو سننے اور سمجھنے کی اور ہم تمام کو حق بات قبول کرنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عظیم یادگار ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کے اس واقعے کو قیامت تک کے لیے باقی رکھا ہے اس کی وضاحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمائی ہے
हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये मकाम व मर्तबा जो मिला ये यूं ही नहीं मिला, बल्कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसके पीछे बड़ी मेहनतें की, बड़ी कोशिशें की, और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुख्तलिफ किस्म की आजमाइशों में मुबतला किया। अल्लाह ताला ने फरमाया वह इज़ी इब्तला इब्राहीम रब्बुहू बिकलिमातिन, उस वक्त को याद करो जब इब्राहीम को उनके रब ने चंद कलिमात के ज़रिए से आजमाया। फ़अतम्महुन्ना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन आजमाइशों को पूरा किया, उन इम्तिहानात में कामयाब हुए। काला इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, तो अल्लाह ने फरमाया कि मैं तुमको तमाम लोगों का इमाम बनाऊंगा। तो इमामत, सरदारी, क़यादत यूं ही नहीं मिला करती, उसके लिए इंसान बहुत सारी कुर्बानियां दे करके तब उस मकाम पर पहुंचता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी आजमाइशों में गुजरी, इम्तिहानात में गुजरी। अगर उन आजमाइशों का, उन इम्तिहानात का तज़किरा किया जाए तो बात बहुत आगे निकल जाएगी, कुछ इशारा कर देता हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि अपने बीवी और बच्चे को ले जाकर मक्का की वादी में छोड़ दें। उस वक्त मक्का में कोई आबाद नहीं था, सहरा बयाबान, बीवी और बच्चे को ऐसी जगह पर छोड़ना मामूली बात नहीं है, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से ये काम किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद के लिए फ़रिश्तों को भेजा, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ईमान इतना मज़बूत था, उन्होंने कहा, फ़रिश्तों से भी कहा, हमें तुम्हारे मदद की ज़रूरत नहीं है, हमारा अल्लाह जिसके लिए हम आग में डाले जा रहे हैं वही हमारी मदद करेगा। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बुढ़ापे में, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बुढ़ापे में औलाद से नवाजा, जिनका नाम उन्होंने इस्माईल रखा। बड़ी मोहब्बत थी, बुढ़ापे में औलाद से कितनी मोहब्बत होती है आप तसव्वुर कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने यहाँ भी इब्राहीम को आजमाया कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि इब्राहीम औलाद पाकर के रब की मोहब्बत में कोई कमी आ गई हो। तो अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपने बेटे इस्माईल को मेरे रास्ते में ज़बह कर दो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहाँ भी कामयाब हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में दिखलाया गया कि अपने बेटे को वो ज़बह कर रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस्माईल को बुलाए और कहा, बेटा आज मैंने ख्वाब देखा है, ऐसा ऐसा मामला है। काला या बुनैया इन्नी आरा फिल मना मियानी अजबहू का फंदुर माजा तरा, मेरे बेटे मैंने देखा है कि ख्वाब में मैं तुमको ज़बह कर रहा हूँ, तुम्हारी क्या राय है। काला या अब तिफ़ाल मैं तुम अर सतजुदनी इनशा अल्लाह मिनसाबरीन, तो हज़रत इस्माईल ने कहा, अबू जान अल्लाह ने जो आपको हुक्म दिया है वो आप कीजिए, इंशाल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। तो बाप की कुर्बानी बेटे को ज़बह करने के लिए तैयार हो गया, बेटे की कुर्बानी ज़बह होने के लिए तैयार हो गया। क्यों? हमारा बाप नाकाम ना हो जाए। अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे वालिद को जिस इम्तिहान में मुबतला किया है, कहीं उस इम्तिहान में हमारे वालिद नाकाम ना हो जाएं। औलाद अपने बाप के लिए बहुत बड़ा सपोर्ट है। अगर औलाद ये सोचेगी कि मेरे बाप को कामयाब करना है, तो बाप को एक हिम्मत मिलती है, एक कुव्वत मिलती है, एक ताकत मिलती है, और ये औलाद यूं ही नहीं तैयार हो जाती है, उनके पीछे बड़ी मेहनतें करनी पड़ती हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सवाल के जवाब में इस्माईल ने जो जवाब दिया था कि ऐ अब्बू जान आप कीजिए मैं तैयार हूँ, ये यूं ही नहीं, हज़रत हाजरा ने तरबियत ऐसी की थी, ये फैज़ाने अदब था या मकतब की करामत थी, सिखाई किसने इस्माईल को आदाब फर्जंदी, हज़रत हाजरा ने इस्माईल की ऐसी तरबियत की थी
कि बेटा ज़बह होने के लिए तैयार हो गया, बाप ज़बह करने के लिए तैयार हो गया, माँ कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गई। आज हमको वो कुर्बानी तो याद है कि अल्लाह के रास्ते में एक जानवर ज़बह करना है, ये तो फिदिया है। असल कुर्बानी वो गुफ्तगू थी जो इब्राहिम और इस्माइल ने किया था, असल कुर्बानी वही थी। बाप ने बेटे से कहा, बेटा अल्लाह का हुक्म है कि मैं तुमको अल्लाह के रास्ते में ज़बह कर दूँ, ये असल कुर्बानी थी। बेटे ने कहा, अब्बू जान मैं तैयार हूँ, आप कर दीजिए, ये असल कुर्बानी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रस्मी तौर पर नहीं बल्कि बेटे को लेकर के मिना की वादी में गए, बेटे को लेटाया, छुरी गर्दन पर रखी। अल्लाह तबारक व तआला ने देखा कि इब्राहीम अल्लाह की रजा के लिए अपने अकलौते बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। तब अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इब्राहीम बस बस बस, मैं तुम्हारा इम्तिहान लेना चाहता था, तुम कामयाब हो गए। असल कुर्बानी वो बाप बेटे की गुफ्तगू थी। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके बदले में जन्नत से एक दुम्बा भेजा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस दुम्बे को ज़बह किया, वो दुम्बा फिदिया था, असल कुर्बानी इस्माइल की थी। आज वो दुम्बा तो हमें याद है लेकिन बाप बेटे की वो गुफ्तगू याद नहीं है। इसलिए जब भी कुर्बानी का मौका आता है हम वो याद रखें कि ये कुर्बानी की असल क्या है, इसकी इब्तदा क्या है, इसकी बेस क्या है। जब तक हम बेस पर नहीं पहुंचेंगे हकीकत को नहीं समझ सकेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वईजी तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमात फातमहुन, जब अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहिम के रब ने इब्राहिम को मुख्तलिफ आजमाइशों से दोचार किया, फातमहुन, इब्राहिम ने उनको पूरा किया, काला इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, तो अल्लाह ने फरमाया कि ऐ इब्राहिम मैं तुमको लोगों का इमाम बनाना चाहता हूँ। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा, ये यूं ही नहीं होता है, बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं तब जा कर के इंसान सुरखरू होता है। तो एक तो है तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यादगार है, दूसरे ये कुर्बानी हमारे नबी की सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में 10 साल तक रहे, 10 साल तक आपने कुर्बानी की। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में 10 साल तक क़याम किया और हर साल आप कुर्बानी करते रहे। किसी ने अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि ये कुर्बानी है क्या, मतलब फ़र्ज़ है कि वाजिब है कि सुन्नत है, तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल तक मदीने में रहे लेकिन हर साल कुर्बानी करते रहे। मालूम हुआ ये सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा है। बहुत सारे लोगों को ये आदत होती है उनकी कि अगर फ़र्ज़ कहा जाए तो करना ज़रूरी है, वाजिब कहा जाए तो ज़रूरी है, लेकिन अगर सुन्नत कह दिया जाए तो लोग उसको बहुत हल्का समझते हैं। ये हमारी भी आदत है, बात ऐसी नहीं है। फ़र्ज़ का मकाम सबसे ऊपर है, उसके नीचे वाजिब का है, उसके बाद सुन्नत मुअक्कदा का है। लेकिन मसला ये नहीं है कि सुन्नत की अहमियत नहीं है, सुन्नत का मकाम बहुत ऊंचा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मन अहब्ब सुन्नति फ़कद अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मई फिल जन्ना, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने मुझसे मोहब्बत की वो मेरे साथ जन्नत में होगा। तो सुन्नत को मामूली ना समझें, सुन्नत का मकाम बहुत ऊँचा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 साल तक मदीने में क़याम किया और हर साल आप कुर्बानी करते रहे। हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो खादिम रसूल हैं कहते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युज़ही बिकबशैनी व अना उज़ही बिकबशैनी, रवाहुल बुखारी। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा 2 मेढ़ों की कुर्बानी देते थे और मैं भी 2 मेढ़ों की कुर्बानी देता हूँ। तो हज़रत अनस भी देते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 मेढ़ों की कुर्बानी देते थे। मालूम यह हुआ कि ये सुन्नत मुअक्कदा है। कोई किसी के दिमाग में ये बात आ सकती है, सुन्नत है करेंगे तो सवाब मिलेगा, नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं है। मसला ऐसा नहीं है, आपकी हैसियत क्या है, आपका मकाम क्या है, आपकी माली पोजीशन क्या है, उसी हिसाब से ये कुर्बानी आपके लिए ज़रूरी होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, मन वजद सआतन,
जो शख्स इतनी उसात पाता है लेन युजहिया कि वो कुर्बानी करे, फलम युजही लेकिन उसके बावजूद भी उसने कुर्बानी नहीं की, फला यहज़ुर मुसल्लाना तो वो हमारी ईदगाह में ना आए। आप गौर करें इस हदीस पर, हमारे नबी ने क्या फरमाया, जो शख्स कुर्बानी करने की ताकत रखता है इसके बावजूद भी कुर्बानी नहीं करता है, फला यहज़ुर मुसल्लाना तो वो हमारी ईदगाह में ना आए। किसी को ईदगाह से मना कर देना मामूली बात नहीं है। मालूम यह हुआ कि जो साहिब हैसियत हैं, ताकत है, कुर्बानी करना चाहते हैं, उनको कुर्बानी करना चाहिए। आदमी के पास करोड़ों रुपए का घर है, लाखों रुपए की दुकान है, लेकिन जब कुर्बानी की बात आती है 10,000, 20,000, 15,000 तो बहाने बनाने लगता है कि इस वक्त मेरी पोजीशन नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं 10 ज़िलहिज्जा को आप कोई भी काम कर लो, कितना भी नेकियां कर लो, लेकिन 10 ज़िलहिज्जा को अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंदीदा जो अमल है वो ये है कि अल्लाह के रास्ते में खून बहाया जाए, अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी दी जाए। 10 ज़िलहिज्जा को कुर्बानी से अजीम कोई अमल नहीं है। इसलिए जो भी ताकत रखता है उसको कुर्बानी ज़रूर करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स कुर्बानी करने की ताकत रखता है इसके बावजूद भी वो कुर्बानी नहीं करता है, फला यहज़ुर मुसल्लाना तो वो हमारे ईदगाह में ना आए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्बानी करने का हुक्म दिया, अल्लाह ने फरमाया इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। इन्ना आतैना कल कौसर, हमने आपको कौसर अता किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ने कहा हमने आपको कौसर अता किया है। कौसर वही हौज़ है जो क़यामत के दिन महशर के मैदान में अल्लाह तबारक व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों को नबी के हाथ से और अबू बकर और उमर के हाथ से इंशाअल्लाह जाम नसीब होगा। अल्लाह हम सबको कौसर का जाम नसीब फरमाए। वही कौसर इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, तो आप अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। ये अल्लाह ने हुक्म दिया फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, आप नमाज पढ़िए अपने रब के लिए और कुर्बानी कीजिए। इन्ना शानियका हुवल अबतर, बेशक तुम्हारा दुश्मन दुम बुरीदा है, दुम कटा है, बेनामो निशान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफारे मक्का ताना देते थे कि यह दुम बुरीदा है, इनकी कोई नरीना औलाद नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां थीं, कोई बेटा नहीं था, जो बेटे हुए इंतकाल कर गए, तो लोग ताना देते थे। इंसान की फितरत है ताना देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रा कबीदा खातिर होते, आपको मलाल होता कि ये लोग ऐसा कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्ना शानियका हुवल अबतर, ऐ नबी आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा दुश्मन खुद दुम बुरीदा है। हम तो आपका नाम क़यामत तक ज़िंदा रखेंगे। और मेरे भाइयों, जो साहिब औलाद थे आज उनका कोई नाम लेने वाला नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ बेटियां थीं, लेकिन अल्लाह ताला ने आपके नाम को ज़िंदा रखा है, क़यामत तक आपका नाम ज़िंदा रहेगा। मद्दाहे रसूल हसन इब्ने साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं वज़म्मल इलाहु इस्मन नबी मा इस्मिही इज़ा क़ाल फिल खम्सिल मुवज़्ज़िन अशहदु। अल्लाह ताला ने नबी के नाम को अपने नाम के साथ मिला लिया। जब मौज़िन कहता अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, फौरन क्या कहता है अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। जब भी अल्लाह की तौहीद की गवाही देती है दी जाती है, मोहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिसालत की गवाही दी जाती है। वरफअना लका ज़िक्रक, हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया है। लाख दुश्मन चाहे अल्लाह ताला जिसको चाहे बुलंद करता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग कहते थे दुम बुरीदा है, अल्लाह ने फरमाया तुम्हारा दुश्मन खुद दुम बुरीदा। आपका नाम तो हमने क़यामत तक के लिए ज़िंदा रखा है। हर ज़माने में, हर दौर में कुर्बानियाँ की जाती हैं, कुर्बानी कोई नई चीज़ नहीं है।
आप देखें हर चीज़ को एक दूसरे के ऊपर कुर्बान किया जाता है। इसकी बहुत सारी मिसालें हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों की कुर्बानी का तस्करा किया। आदम ये तमाम इंसानों के बाप हैं, उनका उनके दो बेटे काबिल और हाबिल, इन दोनों ने कुर्बानियाँ पेश की। काबिल की कुर्बानी कबूल नहीं हुई, हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई। मालूम कैसे पड़ता था कबूल हुई कि नहीं? उस ज़माने में मालूम हो जाता था। कुर्बानी जो करते थे, आसमान से एक आग आती थी, उसको खा लेते थे। अगर आग ने खा लिया तो कुर्बानी कबूल हो गई, और आपकी कुर्बानी पड़ी रह गई, आग ने नहीं खाया, तो इसका मतलब कुर्बानी कबूल नहीं हुई। आदम के दो बेटों ने कुर्बानियाँ दी, काबिल ने, हाबिल ने। हाबिल ने जो कुर्बानी दी, आसमान से आग आकर के उसको खा गई, मालूम हुआ कि हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई और काबिल की कुर्बानी पड़ी रह गई, कबूल नहीं हुई। काबिल गुस्से से, हसद से, तकब्बुर से, बुग्ज से भड़क उठा, किसके ऊपर? हाबिल के ऊपर। कहा तेरी कुर्बानी कबूल हुई, मेरी क्यों नहीं हुई? हाबिल ने कहा भाई मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, अल्लाह जिसकी कुर्बानी चाहे कबूल करता है। कहा मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। कहा मैं कुछ नहीं कर सकता हूं। चुनांचे काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया। दुनिया में पहला कत्ल जो हुआ उसी कुर्बानी की वजह से हुआ। काबिल की कुर्बानी कबूल नहीं हुई, हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई। काबिल ने तासुब में आकर के, नफरत में, बुग्ज में, हसद में, तकब्बुर में अपने सगे भाई को कत्ल कर दिया। आज बहुत सारे लोग कुर्बानियां पेश करते हैं, कुर्बानी करके हम खुश हो जाते हैं, हमारी कुर्बानी हो गई। तेरी कुर्बानी कबूल हुई कि नहीं? किसी ने बड़ी बेहतरीन पोस्ट की है कल, बकरा खरीदने से पहले उन लोगों का हक अदा कर दें जिनको आपने बकरा बनाया है। लोगों का हक दबा करके, लोगों का माल दबा करके, लोगों के ऊपर जुल्म करके आप जानवर खरीद रहे हैं, लोगों के हुकूक अदा करें। बहुत सारे लोग खुश हो जाते हैं, मैंने कुर्बानी की। कुर्बानी के लिए इखलास चाहिए, कुर्बानी के लिए तकवा चाहिए, कुर्बानी के लिए अल्लाह की रजामंदी चाहिए, कुर्बानी के लिए हलाल पैसा चाहिए, कुर्बानी के लिए इंसान को अपने नफ्स को कुर्बान करना होगा। यूं ही जानवर ला करके कुर्बानी कर देने से खुश नहीं होना चाहिए। हमें फिक्र करनी चाहिए कि हमारी कुर्बानी कबूल हुई कि नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों की कुर्बानी का तज़किरा किया। मालूम यह हुआ कि कुर्बानियाँ रोज़े अव्वल से चली आ रही हैं। कुर्बानी कौन कौन से जानवरों की जा सकती है? बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि जिन जानवरों को खाया जाता है उन तमाम जानवरों की कुर्बानी की जा सकती है। नहीं, ऐसा नहीं है। कुर्बानी में सिर्फ 8 किस्म के जानवर हैं। पिछले जुमा के खुतबे में भी मैंने इशारा किया था, ऊँट नर और मादा, बैल नर और मादा, बकरा जिसको हम छेला कहते हैं नर और मादा, दुम्बा भेड़ नर और मादा, ये 4 किस्म के जानवर हैं। नर और मादा मिलाए तो 8 होते हैं। इन्हीं 8ों जानवरों की कुर्बानी सही और दुरुस्त है। इन 8 जानवरों के अलावा कोई और जानवर उसका गोश्त खाना हलाल हो तो भी उसकी कुर्बानी सही नहीं है। भैंस की कुर्बानी में इख्तलाफ है। बहुत सारे लोगों ने कहा कि भैंस की कुर्बानी सही नहीं है, भैंस का गोश्त खाना जायज़ है, लेकिन कुर्बानी नबी से साबित नहीं है, असलाफ से साबित नहीं है, इसलिए कुर्बानी के लिए भैंस की कुर्बानी ना दें, एहतियात करें। और बड़े जानवरों की कुर्बानी भी, जिसका ज़बीहा हमारी रियासत में मना है, उन बड़े जानवरों की कुर्बानी से भी परहेज़ करें। क्यों? मसाइल पैदा हो सकते हैं। हम देख रहे हैं बहुत सारे लोग वीडियो डाल रहे हैं, जानवरों को पकड़ा जा रहा है, जानवर लाने वाले को भी पकड़ा जा रहा है। मैंने इससे पहले जुमा को भी मुतनब्बा किया था, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं मानते हैं। अब वो मुसीबत और परेशानी में हैं, उनके जानवर भी पकड़ लिए गए, उनको भी पकड़ लिया गया। आप ऐसी गलती ना करें। जिन जानवरों पर पाबंदी है उन जानवरों से एहतियात करें। इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में देखा जाएगा, अल्लाह से उम्मीद है, यकीन है कि आने वाले वक्तों में फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ये सहूलतें फराहम करेगा। बहुत सारे मुसलमान जोश में आकर के होश खो देते हैं और जज्बात में, क्यों नहीं करेंगे, शरीयत ने इजाज़त दी है, ये सब जोशीली बातें ना करें।
हमेशा होश से काम लें। क्यों? इसलिए कि इसमें आप ही का नुकसान होगा, मिल्लत का नुकसान होगा। इस सिलसिले में तवज्जो देने की ज़रूरत है। जानवर ख़रीदते वक्त हमें ख़ास तौर पर जिन बातों का ख्याल रखना चाहिए वो ये कि जिस जानवर को आप अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर रहे हैं वो जानवर बेऐब होना चाहिए। ऐबदार जानवर की कुर्बानी अल्लाह कबूल नहीं करता है। उसका गोश्त खाना जायज़ है, लेकिन कुर्बानी देने के लिए जानवर बेऐब होना चाहिए। अगर मजमूई एतबार से तमाम हदीसों को इकट्ठा किया जाए तो छः किस्म के अयूब हैं, याद रखें, छः किस्म के अयूब हैं। ये अगर किसी जानवर में पाए जाते हैं, एक ऐब भी पाया जाता है, तो उस जानवर की कुर्बानी सही नहीं है। नंबर एक, जानवर अंधा नहीं होना चाहिए, उसकी दोनों आँखें सही होनी चाहिए। अंधा जानवर, काना जानवर, ऐसे जानवर की कुर्बानी सही नहीं है। नंबर दो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जानवर जो है मरीज़ नहीं होना चाहिए, बीमार नहीं होना चाहिए। अगर बीमार जानवर है तो उसकी कुर्बानी सही नहीं है। इसी तरीके से तीसरी चीज़, जानवर लंगड़ाना नहीं चाहिए। लंगड़ा जानवर ये ऐब है, लंगड़ाना ऐब है, ऐसे जानवर की कुर्बानी सही नहीं है। इसी तरीके से जानवर ज़्यादा दुबला पतला, चौथा ऐब, जानवर ज़्यादा दुबला पतला हो, उसके बदन में गोश्त ना हो, हड्डी और चमड़े के बीच में गोश्त ना हो, दुबला पतला, हड्डियों का ढांचा बोलते हैं, ऐसे जानवर की कुर्बानी सही नहीं है। यहाँ मैं मुनासिब समझता हूँ कि बता दूँ, बहुत सारे लोग शेयर लेते हैं, जानवर को देखते नहीं। आपने जानवर को देखा क्या? आप जिस कुर्बानी में शेयर ले रहे हैं, आपने जानवर को देखा क्या? कैसा जानवर ज़बह कर रहा है? बहुत सारे लोग ऐसा जानवर ज़बह करते हैं जो उठ भी नहीं सकता है। ऐसे जानवर की कुर्बानी हो सकती है क्या? हम इतना ज़्यादा इस्लाम के शराइर में हम इतना ज़्यादा, मतलब क्यों दूसरों पर भरोसा करने लगते हैं? कुर्बानी अपने हाथ से करें, जानवर ख़रीद के लाएं। आपको इत्मीनान होना चाहिए, आप जिसको पैसा दे रहे हैं वो जानवर कुर्बान कर रहा है कि नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि मामूली जानवर का गोश्त ला करके आपको 10 किलो 15 किलो दे दिया और आप खुश हो गए कि हमारी कुर्बानी हो गई। क्यों बेएहतियाती कर रहे हैं? क्यों अपने ईमान को इतना कमज़ोर कर रहे हैं? अल्लाह ने दिया है, जानवर लाइए, ज़बह कीजिए। बकरा है, दुम्बा है, मुख्तलिफ किस्म के जानवर हैं, जिन जानवरों का ज़बीहा करने में कोई पाबंदी नहीं है, आप खुद लाएँ। बेएहतियाती न करें, कहीं ऐसा ना हो आप चंद पैसे, चंद हज़ार रुपये बचाने के चक्कर में आपका पैसा भी चला जाए और कुर्बानी भी ना हो। इसलिए एहतियात करें। तो बहुत सारे लोग ऐसे जानवर को ज़बह करते हैं जो मरीज़ है, चल नहीं सकता है, लंगड़ा है, बीमार है, ऐसे जानवरों की कुर्बानी सही नहीं है। इसी तरीके से कोई जानवर जिसका कान काट दिया गया हो, ऐब के तौर पर चीर दिया गया हो, ऐसे जानवर की कुर्बानी भी सही नहीं है। इसी तरीके से जिस जानवर की सींग टूट गई हो, सींग ही नहीं है, बगैर सींग वाला जानवर, उसकी कुर्बानी जायज़ है, लेकिन सींग है, टूट गई है, तो उसकी कुर्बानी सही नहीं है। बाज़ लोग कुर्बानी के जानवर में ये ऐब भी देखते हैं कि वो खसी किया हुआ। खसी करना कोई ऐब नहीं है, बल्कि खसी का किया हुआ जानवर ज़्यादा बेहतर है। खसी किया हुआ जानवर तंदुरुस्त होता है, उसका गोश्त भी सही होता है, और जिस जानवर का खसी नहीं किया होता है उसके गोश्त में बदबू होती है, उसके गोश्त में एक किस्म की बू आती है जो हर कोई नहीं खा सकता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जानवरों का ज़बीहा पेश करते थे, कुर्बानी करते थे, उसके अल्फाज हैं कि वो सींग वाले थे, चितकबरे थे, और वो उसको खसी किया गया था। तो खसी किए हुए जानवर की कुर्बानी अफजल है, करना चाहिए, ये कोई ऐब की बात नहीं है। इसी तरह से कुर्बानी के जानवर का दांता होना भी ज़रूरी है। मुसिन्ना का लफ्ज़ है, अल्लाह के नबी ने फरमाया ला तज़बहू इल्ला मुसिन्ना, दांता जानवर ही कुर्बान करें। दांता किसे कहते हैं? हर जानवर के पास दांत होता है, बहुत से लोग समझते हैं दांत तो आ गए हैं, नहीं, दांता जानवर उसको कहते हैं पहले के जो दांत थे वो दो दांत गिर गए हों और दो बड़े दांत आ गए हों, उसको दांता जानवर कहा जाता है। तो जानवर का दांता होना ज़रूरी है।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम जानवरों में दाता होना ज़रूरी। बता शीप, शीप भेड़ जिसको बकरा कहते हैं यहाँ, वो जानवर अगर एक साल का हो गया है तो सिर्फ शीप को एक साल के ऊपर है तो उसको कुर्बानी करने की इजाज़त है, वरना तमाम जानवरों का दाता होना ज़रूरी है। कुर्बानी का वक्त क्या है? बहुत सारे लोग कुर्बानी है रात ही में, अभी नमाज नहीं पढ़े, अभी ईद उल अज़हा की नमाज नहीं हुई, पहले ही कुर्बानियाँ हो गई, नहीं सही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज के दिन हम पहले नमाज पढ़ेंगे, फिर अपने घर लौटेंगे, कुर्बानी करेंगे। पहले नमाज है, बाद में कुर्बानी है। जिसने नमाज से पहले कुर्बानी कर ली उसकी कुर्बानी नहीं होगी। गोश्त तो पाक है, हलाल है, लेकिन कुर्बानी नहीं हुई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, बरा इब्ने आदिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं हम नमाज पढ़ के वापस हुए, अल्लाह के नबी ने गोश्त देखा, आपको मालूम हुआ कि नमाज से पहले ही किसी ने जानवर को कुर्बान कर दिया था। हमारे नबी ने पूछा, सहाबी ने कहा अल्लाह के रसूल मैंने सोचा आज खाने पीने का दिन है, फजर के बाद मैंने पहले जानवर को ज़बा कर दिया और गोश्त तैयार है। अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम्हारा गोश्त तो जायज है, हलाल है, लेकिन कुर्बानी नहीं होगी, इसकी जगह पे दूसरी कुर्बानी करो। तो नमाज से पहले कुर्बानी जायज नहीं है। उसका वक्त कब है? नमाज पढ़ने के बाद शुरू होता है, और कब? 10, 11, 12, 13 ज़िलहिज्जा तक, 13 ज़िलहिज्जा की शाम तक, असर तक आप कुर्बानी कर सकते हैं। बाज़ लोगों ने 12 तक ही कहा है, लेकिन ये सही नहीं है, 13 तक भी आप कर सकते हैं, जो सही हदीस से साबित है। ज़बह करने का तरीका क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवर को क़िबला रुख लिटाते थे, अपने दाहिने पैर को जानवर के गर्दन पर रखते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाएं हाथ से उसके जबड़े को पकड़ते थे और दाहिने हाथ से छुरी तेज़ी के साथ उसके गले पे चलाते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। ये ज़बह करने का तरीका है। हमारे नबी ने फरमाया जानवर के सामने छुरी को तेज़ न करो, क्यों? जानवर देखेगा उसको तकलीफ होगी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को देखा जानवर के सामने वो छुरी को तेज कर रहे थे, हमारे नबी ने फरमाया क्यों ज़बह करने से पहले जानवर को मार रहे हो? जानवर के सामने जानवर को ज़बह ना किया जाए। एक मसला छूट रहा है, बहुत सारे लोग समझते हैं घर के जितने अफराद हैं उनकी तरफ से कुर्बानी करनी चाहिए, नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर घर के ऊपर हर साल सिर्फ एक कुर्बानी है। आपकी जॉइंट फैमिली जो है, जिसमें 2 लोग हों, 5 लोग हों, 10 लोग हों, जॉइंट फैमिली में सिर्फ एक जानवर आप ज़बह कर दें सबकी तरफ से काफ़ी हो जाएगा। लेकिन अल्लाह ने आपको ताकत दी है, आपके पास पैसा है, आप 2 करें 4 करें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन यह सोचना कि हर एक की तरफ से जानवर ज़बह करना ज़रूरी है, ये गलत है। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अता इब्ने इसार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तुम कुर्बानियाँ कैसे करते थे? कहते हैं हम में से हर शख्स एक जानवर लाता, अपने और अपने घर वालों की तरफ से ज़बह कर देता, बस ये काफ़ी होता था। लेकिन धीरे धीरे कुर्बानी को लोगों ने रियाकारी का ज़रिया बना लिया, और आज जो हालत है आप देख रहे हैं। मेरे भाइयों, कुर्बानी में एक जानवर आपके घर से काफ़ी हो जाएगा। अल्लाह आपने दिया है 2 करें 4 करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौका पर 100 ऊँट अल्लाह के रास्ते में कुर्बान किया था, आप करें कोई बात नहीं है, लेकिन ज़रूरी जो है वो एक ही है, एक ही ज़रूरी है, बाकी आपको अख्तियार है। लेकिन रियाकारी से पाक होना चाहिए, रियाकारी नहीं होनी चाहिए। कुर्बानी की दुआ मुख्तलिफ किस्म की दुआएं हैं, अगर वो दुआएं पढ़ते पढ़ते आप गलती कर जाएंगे, इससे बेहतर है आपने जानवर ख़रीदा तो किस नीयत से ख़रीदा? कुर्बानी की नीयत से। आपकी नीयत है कुर्बानी की, आप जानवर ज़बह करते वक्त बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़ लें, खाली काफ़ी हो जाएगा, आपको ज़्यादा दुआ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पढ़ना चाहें तो बहुत सारी दुआएं हैं, पढ़ सकते हैं, लेकिन कम से कम ये दुआ पढ़ लें बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। नियत तो आपकी पहले से ही है जानवर ज़बह करने की, खाली इतना काफ़ी होगा। ज़बह इसी तरीके से
कुर्बानी का गोश्त क्या करेंगे। कुर्बानी आमतौर पर करने के बाद लोग उसके तीन हिस्से बनाते हैं, एक हिस्सा अपना खाते हैं, एक हिस्सा गुरबा और मसाकीन को देते हैं, एक हिस्सा रिश्तेदारों को देते हैं। कोई हरज नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन किस्म के लोगों का हक कहा है कि तुम खुद भी खाओ, अपने रिश्तेदारों को खिलाओ और गुरबा और मसाकीन को भी खिलाओ, लेकिन ये हिस्सा करना ज़रूरी, बहुत से लोग समझते हैं ज़रूरी नहीं है। आपके घर में ज़्यादा अफराद हैं, आपने ज़्यादा खा लिया, रिश्तेदारों को कम दिया या गरीबों को ज़्यादा बांट दिया, रिश्तेदारों के पास कुर्बानी थी आपने उनको नहीं दिया, कोई हर्ज नहीं है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि कुर्बानी के चार दिन हैं, चार दिन के अंदर कुर्बानी का जानवर उसका गोश्त ख़त्म हो जाना चाहिए, ये गलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साल बाहर से लोग आ गए, भूखे थे, प्यासे थे, आपने फरमाया कि तीन दिन से ज़्यादा, चार दिन से ज़्यादा कोई कुर्बानी का गोश्त नहीं रखेगा। सहाबा ने कुर्बानी की गोश्त सब बांट दिया, उसके बाद लोग मालदार हो गए, अल्लाह ताला ने उसात दे दी। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पिछले साल मैंने हुक्म दिया था कि कुर्बानी का जानवर कुर्बानी के अय्याम में ख़त्म कर लें, लेकिन अब ऐसा नहीं है, खाओ पियो ज़खीरा कर लो। यानी अगर लोगों के हक अदा कर दिए हैं आप, तो कुर्बानी का जानवर का गोश्त आप रख सकते हैं, बाद में भी खा सकते हैं, कोई हरज नहीं है। कुर्बानी में इखलास होना चाहिए, कुर्बानी अल्लाह की रज़ा के लिए करनी चाहिए, रियाकारी से पाक होना चाहिए। इसी तरीके से जो लोग खुद हाथ से ज़बह करते हैं, यह अफजल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ से ज़बह करते थे, सहाबे किराम अपने हाथ से ज़बह करते थे, लेकिन अगर कोई कमज़ोर है, अपने हाथ से ज़बह नहीं कर सकता है, कस्साब के ज़रिए से करवाता है, तो ये जायज़ है, लेकिन कस्साब को उजरत देनी पड़ेगी आपको, उसका मेहनताना आपको अलग से देना पड़ेगा। बहुत सारे लोग खाल दे देते हैं, सही नहीं है। बहुत सारे लोग गोश्त दे देते हैं, सही नहीं है। कुर्बानी अपने हाथ से ज़बह करें अफजल है, लेकिन अगर आप खुद नहीं ज़बह कर सकते हैं, कस्साब के ज़रिए से करवाते हैं, तो उसकी उजरत जो भी है आप उसकी उजरत अलग से दें। कुर्बानी का गोश्त उजरत के तौर पर या कुर्बानी का खाल उजरत के तौर पर नहीं दे सकते हैं। खाल अगर आप खुद इस्तेमाल करना चाहें तो शरीयत में इजाज़त है, खाल के आप टोपी बना लें, जरकिन बना लें, जायज़ है, मुसल्ला बना लें, मशकीज़ा बना लें, जायज़ है। लेकिन अगर आप उसको बेचते हैं तो बेच करके उसकी कीमत आप नहीं खा सकते हैं। खाल की कीमत गुरबा और मसाकीन का हक है। ये चंद अहम बातें थीं कुर्बानी के ताल्लुक से। ईद के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बातें मैं आपको बता दूं। ईदुल फितर और ईदुल अज़हा में थोड़ा सा फ़र्क है। सुबह उठेंगे, नहाएंगे, धोएंगे, अच्छे कपड़े पहनेंगे, ये सारी सुन्नतें अपनी जगह पर हैं। ईदुल फितर के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर खाकर जाते थे, चंद खजूरें खाकर जाते थे, लेकिन ईदुल अज़हा में भूखे आना है, कुछ खा के नहीं आना, ये सुन्नत। ईदुल अज़हा में आप आएंगे, नहाएं, धोएं, कपड़ा पहनें, इत्र लगाएं, खुशबू लगाएं, अपने बीवी बच्चों के साथ मैदान में जाएं, नमाज पढ़ें दो रकात, उसके बाद खुतबा सुनें, उसके बाद घर आ करके कुर्बानी करें। कुर्बानी के गोश्त आम तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी कलेजी से आप खाने की इब्तदा करते थे। अगर मुमकिन है तो कुर्बानी का जानवर ज़बह करने के बाद कलेजी से खाने की इब्तदा करें, लेकिन ज़रूरी नहीं है। अगर आप पहले खा लेते हैं कोई हरज नहीं है, लेकिन ये ईद की नमाज, ईदुल अज़हा की नमाज पढ़ने के बाद खाएँ। आमतौर पर 10 दिन जो हम अपने बाल और नाखून और दाढ़ी के बाल छोड़ देते हैं, ये सुन्नत है, लेकिन 10वें दिन लोग क्या करते हैं, 10 दिन के बाद यानी ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद आप नाखून काट सकते हैं, बाल काट सकते हैं, लेकिन लोग क्या करते हैं, जिन बालों का आम हालतों में काटना गलत है उन बालों को काटते, दाढ़ी छीलते हैं, सही नहीं है, आम हालतों में भी नहीं है, ईद के दिन भी नहीं है। ईद का इतना मुबारक दिन आप इतना गलत काम कर रहे हैं, आप इतना गुनाह का काम कर रहे हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसी गलतियाँ करते हैं। या इसी तरीके से ईद की खुशी में क्या करते हैं, लोग नए कपड़े लेते हैं, टखने से नीचे पहनते हैं, सही नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने इज़ार को टखने से नीचे रखेगा, अल्लाह क़यामत के दिन उसकी तरफ नज़र रहमत से देखेगा ही नहीं। इसलिए ईद की खुशियों में इतना ज़्यादा खुश ना हो जाएं कि सुन्नतों को पामाल करने लगें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की कुर्बानियों को कबूल फरमाए, नमाज़ों को कबूल फरमाए, सुन्नत के मुताबिक कुर्बानियाँ करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, इखलास के साथ काम करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, आमीन।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة Yeah.